नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ भावेश और हम देखेंगे काइन मास्टर की सेटिंग। हम काइन मास्टर में जब जाते हैं उसमें रिकॉर्ड करते हैं, तब एंड में अपना साउंड जब पहुंच जाता है तब साउंड स्लो हो जाता है। देखो कैसे दिखा था। तो इसे सेटअप कैसे करें, इसे फिक्स कैसे करें मैं दिखाता हूँ। यहाँ पे सेटिंग का ऑप्शन है, सेट, यहाँ पे ऑडियो। तो इसे 4 सेकंड है, इसे फुल कर दीजिए 15 सेकंड और इसे ऑफ कर दीजिए बंद, इसे ऑफ। ओके, फिर ये जो राइट क्लिक कर दीजिए, राइट ऑप्शन, राइट। ओके, तो अभी देखते हैं। देखो हो गया। ओके फ्रेंड्स, अगर मेरी ये वीडियो अगर पसंद आई होगी तो लाइक कर दो, शेयर कर दो और सब्सक्राइब कर दो। तो तब तक के लिए बाय बाय।